फिर मुजाहमती तहरीकों में अगर आप देखें कि वो तो तबलीगी तहरीकें थीं, हम ये कह सकते हैं आसानी के साथ कि जनाब इम्तिहान तो मुजाहमत में होता है। हजरत अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह को क्या मुजाहमत दरपेश थी, क्योंकि ये बातें अवाम उन्नास के अंदर उस तरीके से राइज नहीं हो सकी, और बदकिस्मती से हमने तारीख के मुताले से अपना दामन चुरा लिया है। ये हमारी बहुत बड़ी बदकिस्मती है। हमें ये मालूम नहीं कि जो शहाबुद्दीन गौरी जिस पृथ्वी राज के साथ बरसरे पैकार था, उस पृथ्वी राज का जमाना कौन सा था और उस पृथ्वी राज की नगरी कौन सी थी जहां पे वो रहता था, जहां से उसकी फौजों को हुक्मनामे जारी होते थे, उसी मकाम पे हजरत शहाबुद्दीन गौरी के साथ जहां वो बरसरे पैकार है, हजरत मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह वहीं से अहयाए इस्लाम की और तरवीज इस्लाम की तहरीक की क़यादत फरमा रहे हैं।